हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लहर्स देसी रसोई। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सीतोपलाती चूरन, जो कि जैसे अभी ठंड बहुत है तो ये आप अपने बच्चों को, बड़ों को या बुजुर्ग कोई भी मेंबर है आपकी फैमिली में जिसे कोल्ड कफ या किसी भी खांसी है, आप उसे ये दे सकते हैं। आप इसे दिन में 2 बार ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देखते हैं ये कैसे बनता है। फ्रेंड्स, ये है वंशलोचन, जो कि मिश्री के दानों जैसा होता है। और ये है पीपली, ये है दालचीनी, और ये धागे वाली मैंने मिश्री ली है यहाँ। और ये छोटी इलायची, जिसे मैंने छीलकर उसके दाने इसमें डाल दिए हैं। और इन सब की क्वांटिटी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी अच्छे से लिखी है। अगर आपको इससे आधा बनाना है तो आप सारी क्वांटिटी हाफ कर देंगे। तो अब हम इन सबको पीस कर इस बाउल में डालेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम लेंगे वंशलोचन, इसको मैंने डाल दिया जार में। फ्रेंड्स, अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए ये फ्रेंड्स रेडी है। अब हम इसे एक बाउल में डालेंगे। बाउल आप थोड़ा बड़ा लें ताकि जो सभी चीज़ें हैं उनको अच्छे से मिक्स की जा सके। यहाँ मैंने धागे वाली मिश्री थी, उसे पहले अच्छे से तोड़ लिया है। अब हम इसे मिक्सी में डालेंगे और इसका अच्छे से जो पाउडर है वो बनाएंगे। तो ये फ्रेंड्स पाउडर तैयार है इसका। इसे भी हम इसी बाउल में डाल देंगे। अब हम जो बाकी 3 बची है हमारी, वो दालचीनी, पीपली और ये छोटी इलायची के जो बीज हैं, वो हम तीनों एक साथ पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी मैंने अच्छे से पीस ली है। अब आप इसे बाउल में डाल दें और अब आपने इसे अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा इसका कलर भी चेंज हो जाएगा जब ये अच्छे से मिक्स होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप इसे किसी भी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी एक्सपायरी डेट नहीं होती। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो इसमें स्पून यूज़ कर रहे हैं वो कभी भी गीला ना हो, अदरवाइज़ ये आपका सारा चूरन ख़राब हो जाएगा। तो बेहतर होगा आप इसके लिए अलग से स्पून रखें। और देखिए फ्रेंड्स, अगर हमें इसे किसी बच्चे को देना है तो हमें थोड़ी क्वांटिटी 1 टीस्पून के हिसाब से लेनी है, इतनी क्वांटिटी। और अगर हमें इससे किसी बड़े को देना है तो आप इसका डबल कर दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, और ये है हनी। हनी मैं ये यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में, एकदम ये ऑर्गेनिक है। वैसे भी हनी हमें पूरे दिन में 1 चम्मच ज़रूर लेना चाहिए। तो आप अगर इसके साथ लेंगे सर्दियों में तो भी आपके लिए अच्छा होगा। आप इस चूरन में हनी आपको जितना अच्छा लगता है आप उतना ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने हाफ स्पून के हिसाब से लिया है। अब इसके साथ हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हो गया है रेडी। ये खाने में भी अच्छा है इसका टेस्ट। तो आप इसे अपने बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी अगर सर्दी में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसे ज़रूर खिलाइए। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे अपने घर ज़रूर ट्राई करना। एंड इफ़ यू लाइक माई रेसिपीज़, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड कीप वॉचिंग। थैंक यू।